इंदौर से नीम करौली आश्रम कैची धाम जाना है तो बुधवार को इंदौर से गाड़ी संख्या 22,944 पकड़ लो जो 4:30 पर रवाना होती है, जो कि देवास, उज्जैन, नागदा, खाचरोद के रास्ते 7:45 पर रतलाम स्टेशन पर उतारती है। रतलाम से रात 8:25 पर गाड़ी संख्या 09075 पकड़ लो जो कोटा, गंगापुर सिटी, हिंडौन सिटी, भरतपुर, मथुरा, हाथरस, कासगंज, बदायूं, बरेली, इज्जतनगर, बहेड़ी, किच्छा, लालकू, हल्द्वानी के रास्ते दूसरे दिन दोपहर 2:30 बजे पर काठगोदाम स्टेशन पर उतारती हैं। वहां से आगे 40 किलोमीटर कैची धाम तक टैक्सी के माध्यम से जा सकते हैं। रेलवे की सटीक जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।